गाइस नमस्कार जय जगन्नाथ स्वागत करछि आपण मानकु मो चैनल ओडिया खटी विथ एनएस को। तो आज एनएस रो चैनल ले आ गोटे ब्लॉग को कहबी पूर्व जोड़ा बाकी देला सेटा हम कंप्लीट करबा। तो पूर्व ब्लॉग ता आपण देखि नांदी मो तार डिस्क्रिप्शन ता देई दोची जाकी देखि दियंतु। एबे गोटे भलो खुशी खबर कोविड धीरे धीरे कमी भी आसलानी। तो एटा भी गोटे भलो खबर हम ओडिसा रे टी केसेस अधिक रहउची तथापि माने आशा अछि कि फ्यूचर एटा आउरी भी कम हो जिवो। तो आशा करू आपण सब भलो दिबे। चलो स्टार्ट करबा आज रो ब्लॉग। तो आज रो जो ब्लॉग ता कोन अछि ना मु जो आपण पूर्व ब्लॉग रे देखैथिली आमे बहुत गुडे शॉपिंग करथिले सौदा मासिकिया सौदा। तो सेटा आउ किछि बाकी थिला माने जो हमर नॉर्मल घर ही जिंदी चाउल अटा ए सब बाकी थिला। तो से विषय हम कथा हवा ता सेता आउ किछि हटके कारण गोटे भी टॉपिक रे स्पेसिफाइड पसिक रहले तो हम बोरिंग हे जबा। तो सेतबे हम अलगा जिंस भी देखिबा ता सेता आज रो ब्लॉग रे। आ आपण माने सब्सक्राइब भी करनांती कारण मु देखुची बहुत लोग वीडियो देखुछन सब्सक्राइब करनांती। आपण से रेड बटन टा को जल्दी क्लिक कर दियंतु कारण आपण जदी सब्सक्राइब करिवे आपण मोटिवेशन रे आपण ही माने मोटिवेशन मिलले मु आगो जाई परिबा बढ़िया बढ़िया ब्लॉग आपण को देई परबी। तो किछि नुवा नुवा जिंस हम प्रति ब्लॉग रे ऐड करछि आपण भी सेटा नोटिस करथिबे। तो बेसी लेट करिवानी चलो तो स्टार्ट करबा आज रो ब्लॉग। गुड मॉर्निंग गाइज आपण माने काल दिन देखथिले कि मु किछि अनबॉक्सिंग करी देखैतिली सौदा आपण मानकु। तो आज पुणी आमे जिबा किछि सौदा आनिबा। एबे हेई जैछि मॉर्निंग 6:30। तो बढ़िया गोटे व्यू आछि देखंतु बैक साइड टा पूरा मॉर्निंग विटामिन डी खराटा पड़ी आपण विटामिन डी खराटा मु भी टिके नौजी विटामिन डी टा नाम को आछि ऊपर को। तो एक्सरसाइज भी टिके हैला। तो एबे आमे जिबा हमर जो एठी डी मार्ट आ स्टार बाजार होची जोटा टाटा रो सेटा मु जिन काली डी मार्ट जइथिले आपन देखैथिली भी। तो सेटा सकाळ 6टा रु मैक्सिमम 12टा 11:30 जाय खोला रहउची। तो आज प्लान करछि स्टार बाजार जिबा को जोटा कि टाटा रो। तो सेठी आमे जिबा बाकी सौदा गुड़ा आनिबा आपको मुझे देखी आप देखी दिखाँ बैक साइड टा तो बढ़िया देखा आकाशटा के देखु पूरा बढ़िया गोटे व्यू आसची। तो गाइज अभी मुझे माछ मार्केट माछ नापी आपको देखी दूसरी एटार सीन गुड़ा केमती रोचे माछ मार्केट रो। तो चलो देखा। तो गाइज केंदी अछंदी अवस्था पूरा खराब आपण आज दिन रो शेड्यूल कहि दोजी। आज सकाळ में आपण कहिथिले जे आज जिबार थिला मते आनी ए कि बाकी तो सौदा थिला मासिक सौदा ट्रेन राड गबली ब्लॉग बनै दोनी। हाँ मुझे कहती आज सका जो आप कहती मत जबार
ଏଠି ଗୋଟେ ଷ୍ଟାର ବୋଲି ଗୋଟେ ଟାଟାର ଅଛି ସେଠୁ ଆଉ ବାକି ଯେଉଁ ସଉଦାଟା ଆଣିବାର ଥିଲା ଚାଉଳ ଆମେ ଜାଣିନଥିଲି ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖେଇବି ବୋଲି କହୁଥିଲି ତ ଆଜି ସେଇଟା ମୁଁ ଆଉ ଯାଇପାରିଲିନି ମୁଁ ଏ ପାଖରୁ ଗୋଟେ ଜାଗାରେ ପିଆଜ ରସୁଣ ଅଦାର ମୁଁ ଗୋଟେ ଗାଡ଼ି ଆସିଥିଲା ସେଠୁ ନେଇ ଆସିଲି ମାସକୁ ପାଇଁ ନେଇ ଆସିଲି ପୁରା ସେଇଟା ମୁଁ ରଖିଦେଇଛି ସେଇଟା ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖେଇଦେବି କେତିକି ମୁଁ ଆଣୁଛି ମାଛ ମ୍ୟାନେଜ୍ କରିବାକୁ ମେନ୍ କଥା ହେଉଛି ଆଉ ଯାହାର ପ୍ଲାନିଂ ଥିଲା ଯିବାର ମୋତେ ପ୍ରବଳ ଧୀରେ ଧୀରେ ଥଣ୍ଡା ତ ଏବେ ଥଣ୍ଡାଟା ପୁରା ହାଇ ଲେଭେଲ୍ ହେଇଗଲାଣି ଆପଣ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ନାକ ପାଖ ପୁରା ନାଲି ପଡ଼ି ପୁରା ଯାଇଛି ଥଣ୍ଡା ହେଇଛି ହେଉଛି କୋରୋନା ଟାଇମ୍ ତ ଥଣ୍ଡା ହେଲେ ଭୟ ଲାଗିବ ଆକ୍ଚୁଆଲି ମୋତେ ଯେତିକି ଲାଗୁଛି ଏଇଟା ମାନେ ସେମିତି କିଛି ନାହିଁ ସେମିତି ସିମ୍ପଟମ୍ସ ନାହିଁ କିଛି ଥଣ୍ଡା ଫଣ୍ଡା ଦରକାର କିଛି ନାହିଁ ଏଇଟା କ'ଣ ହେଇଯାଏ ମୁଁ ଯଦି ରାତିରେ ଟିକେ ବେଳେବେଳେ ମାନେ ଲେଟ୍ରେ ଶୋଇ ନହେଲେ 2-3 ଘଣ୍ଟା ଯେତେବେଳେ ଶୋଇ କାମ କ'ଣ ରହିଯାଏ କି ଯେମିତି ଲାଷ୍ଟ ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଫ୍ରାଙ୍କଲି କହୁଛି ଲାଷ୍ଟ ଡେରେ ମୋର ଏଇ ଯେଉଁ ବ୍ଲଗ୍ ଗୁଡ଼ାକ ଏଡ଼ିଟ୍ କରିବାର ଥିଲା ତ ସେ ଏଡ଼ିଟ୍ ମୁଁ ବସିକି ୱିକେଣ୍ଡ ଥିଲା ତ ମୁଁ ଭାବିଲି ସାରିଦେବା ଏଡ଼ିଟ୍ କରିକି ବସିକି ସେଇ ସାର ଲେଟ୍ ହେଇଗଲା ସେଗୁଡ଼ାକ ସବୁ କାମ ସାରୁ ତ କାଲି ଶୋଇବା ଲେଟ୍ ହେଇଗଲା ସକାଳୁ ସଉଦା ଆଣିବା ଚକ୍କରରେ ସଣ୍ଡେ ଥିଲା ଭାବୁଥିଲି ଯାଇକି ନେଇ ଆସିଥାନ୍ତି ଜଲ୍ଦି ଉଠିଗଲି ତାପରେ ତ ଘର ଟିକେ ସଣ୍ଡେ ଥିଲା ବି ସଫାସଫି ହେଇଗଲା ତ ସେଥିରୁ ସବୁ ନେଇକି ପାଣି ଟିକେ ହାତରେ ଥଣ୍ଡାଟା ଧରି ପକେଇଛି ଆଉ ତ ଆମେ ଏବେ ଦେଶୀ ଚିକିତ୍ସା କରିବ ସାଙ୍ଗେ ମେଡ଼ିସିନ୍ ଖାଇନି କେବେ ସାଙ୍ଗେ ମେଡ଼ିସିନ୍ ନେବା ମୋତେ ଭଲ ଲାଗେନି ଏଇଟା ମୋ ନିଜ ଓପିନିଅନ୍ ମାନେ ଏମିତି ନୁହେଁ ଯେ ନେବାଟା ଖରାପ ଆଜି ଏବେ ଯେଉଁଭଳିଆ ସିଚୁଏସନ୍ ତ ସାଙ୍ଗେ ନେବା କଥା କିନ୍ତୁ ମୋତେ ଟିକେ ମାନେ ନିଜ ଇମ୍ୟୁନ୍ ପାୱାର ଉପରେ ଟିକେ ଭରସା ଥାଏ ତ କିଛି କହିବନି ଲାଇଫ୍ରେ କ'ଣ ହେବ ତଥାପି ମୁଁ ଟ୍ରାଏ କରି ମ୍ୟାକ୍ସିମମ୍ ଗୋଟେ ଦିନ ତ ଟ୍ରାଏ କରିବି ମାନେ ନିଜ ତରଫରୁ ଭଲ କରିବୁ ମାନେ ଏମିତି ନୁହେଁ ଯେ ଏମିତି ରହିଯିବି ଭଲ ହେଇଯିବ ଭାବୁଛି ମାନେ ଆୟୁର୍ବେଦିକ ଟ୍ରିଟମେଣ୍ଟ ନହେଲେ ଆମର ଯେଉଁ ନର୍ମାଲ ଟ୍ରିଟମେଣ୍ଟ ଘରେ ଟ୍ରିଟମେଣ୍ଟ କରି ଭଲ କରିବାକୁ ତ ଆମେ ଏବେ ସେଇଟା କରିବା ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖେଇବି ଷ୍ଟିମ୍ ନେବା ଟିକେ ପାଣି ଗରମ ବସେଇ ଦେଇଛି ମୁଁ ଆଣୁଛି ଆପଣ ଷ୍ଟିମ୍ ନେବା ଆପଣ ଦେଖନ୍ତୁ କାରଣ ଥଣ୍ଡା ଭଲ ନ କରି ପୁଣି ହଇରାଣ କାରଣ କାଲି ମୁଁ ପ୍ଲାନିଂ କରୁଛି ସକାଳେ କାଲି ଥଣ୍ଡା ଭଲ ନହେଲା ତାହେଲେ ଯିବିନି କାହିଁକିନା କୋଭିଡ଼ ଯାହା ସକାଳେ ଖାଇବା ପିଇବା ବନେଇଗଲା ଖିଆଗଲା ସେ ରାତିରେ ପାଖରୁ ଗୋଟେ ଜାଗାରେ ମଗେଇ ଦେଇଥିଲି ଏଇ ବ୍ଲଗ୍ଟା ବନେଇବା କାରଣ ମାନେ ମ୍ୟାକ୍ସିମମ୍ ଲୋକ ବ୍ୟାଚଲର ଅଛନ୍ତି ତ ସମସ୍ତଙ୍କ ମାନେ କିଛି ଆମର ହିସାବ ପତ୍ର ନଥାଏ ମୋର ବି ସେ ଆଗରୁ ହିସାବ ପତ୍ର ନଥାଏ କୁଆଡ଼େ କେତେବେଳେ ଆଇଲା ଗଲା ପଇସା ହିସାବ ପତ୍ର ନଥାଏ ପଇସା ଆସେ ଯେତେ ଯାଏ ସେତେ ତ ଆପଣ ଏମିତି ଯଦି ଗୋଟେ ମେଣ୍ଟେନ୍ ହିସାବରେ ଆଣିବେ ତ ଆପଣଙ୍କର ସେଇଟା ଗୋଟେ ମନ୍ଥଲି ଗୋଟେ ମିନିମମ୍ ତ ଆପଣଙ୍କ ଖାଇବାଟା କଣ୍ଟ୍ରୋଲ ରହିବ ବାଲାନ୍ସରେ ରହିବ ତ ସେଇଟା ସେ ଯେଉଁ ବନେଇବା କଥା ବ୍ଲଗ୍ଟା ମାନେ ଏମିତି ଡିଫରେଣ୍ଟ ଲୋକଙ୍କର ଡିଫରେଣ୍ଟ ମେଣ୍ଟାଲିଟି ଥାଏ ସେମାନେ डिफरेंट लोगों डिफरेंट ओपिनियन था किए कौन आनी मेंटेन करेगा मो हिसाब से गोटे देखिए आपको गोटे आइडिया देदेली जो मैंने बैचलर अच्छे मैं भल आउ जो मैंने गुरुजन भी अच्छे से देखिए मैंने ठीक जब भूल होती मत गाइड भी करेंगे से गोटे भल जिन आउ चलो तो स्टीमटा ना बेस गपीबी ब्लग लंबाई आउ स्टीमटा नहीं सारे काली भल है जी आप सियोर देखी भला जीविनी कारण निज क्या लाइफ भी रिस्क पकेबनी कारण ठंडा आजिकल है मैंने कोविड टाइम बहुत असुविधा तो जीविनी जदि भल है मुझे कैमरा सामने आस कहि भल है जावा ना काली कैंसल करदे देखा भल है जावा मैंने पूर्व मस झाटी चाउल फाड़ आडजस्ट कर स्टीम ना अंडा पूरा गरम ही होची ए स्ट्रीमटा आपण टिके नै जे माने एटा बहुत काम दो मत अंडा इतरे पके ही देखो मुझे आपको जो कहूली आम नहीं पियाज रसुण अदा भी एतिकी मतलब ये आनी भावुँ मसे पलैब आलुटा तो आपको काली देखी आ सहित मुझे चीनी भी आज नहीं आ बाकी जहाँ सौदा आना मुझे काली देखी देखो बढ़िया बंदरा थुआगला एंदा थुईदेवे यहाँ रहा जो इच्छा गोटे गोटे आना खाଇବା बुझुन तो यहाँ रही चल तो गोटे कड़क चाटे गोटे बनवा चाटा पीकी शोवा काली जब देहटा भल लगे ताले जीवा
खाली आनी सौदा बाकी जा बाकी रहा आउ ए ब्लॉगटा को भी एंड करिया आपण ए ब्लॉग बने मकसद होची पूरा बैचलर लाइफ रे केते गोटे मास मेंटेन हो से सौदाटा आपण देखिया को चलो चा पीवा देखा काली मॉर्निंग रे तो देखिए आपने वीडियो केमी लगे कमेंट बॉक्स रे जेमती जनातु आ गोटे कथा मु आपण जो देखिले एबे आपण कहितली ठंडा हिला तो तापर दिन सकाळ मध्ये ठंडा टिके भलो हिला से मेडिसिन फेडिसिन नै कि किछ प्रॉब्लम हेलानी तो मु जाइतली से नो मार्केट जाई कि नॉर्मल जो शॉपिंग वगैरह थिला आपण कहितली चावल अट्टा फटा एडा सब कर देइतली तो एडा कोन ओडे देखिबी चावल अट्टा तो आपण को मु कहि दउ बेसिकली ओडा आईडिया दउ जे आपण माने से न देखले पैकेट सुदा मैक्सिमम मु नै आस्तिली आसो तो आपण नॉर्मल आपण कर रहइबो रोटी पई अट्टा चावल तो आपण चावल 4 केजी 5 केजी अप्रोक्सीमेट अट्टा 2 केजी ताहे तो आपण माने किछि यदि माने सुजी की उपमा खाय पसंद करतन से तो सी सुजी प्रेफर कर परिवे आ सुजी आपण सेंती 1 केजी नै आसला आपण चढ़िबो आपण बेसन नै आसंद 1 केजी ता सहित आ मैदा भी नै आसंद 1 केजी तो आपण नॉर्मल केजी छणा जणी केतर कले सेडा भी चढ़ि जिवो आउ जदि आपण माने ता सहित जाउछन किछि ऐड करियो बेस्ट जदि आपण चकुली खाय को तळे इच्छा करछन हम ओडिसा रे मैक्सिमम चकुली खाय को इच्छा करछन सकाळ सकाळ तो आपण बिरी आन परिवे नने आपण नॉर्मल अरुआ चाउल को नै बहुत जण करन कारण बिरी खाइले गैस्ट्रिक प्रॉब्लम बहुत जण कर अछि तो नॉर्मल अरुआ चाउल नै आपण करि परिवे तो सेसु आपण नॉर्मल गोटे गोटे केजी नै आसला आपण को मैनेज हे जिवो आउ ता सहित आपण किछि ऐड जेति जेमति कि बहुत जण लोक पसंद करंदी जो फाळा बुट खाय पे जोडा छोले रे यूज करे तो आपण छोले भी आन परिवे गोटे केजी और ता सहित आपण छोले नले आपण मटर गोटे केजी नै आसंदु केदळ चाट बनै परिवे मटर तरकारी बनै परिवे आउ मटर सहित आपण जाइले फाळा बुट भी गोटे केजी नै आसे फाळा बुट आपणकर तरकारी भी काम आसीबो तो एमदी नॉर्मल गोटे बैचलर लाइफ रो नॉर्मल गोटे फिगर कहूची तो आपण एमती नै आसले आपणकर मैक्सिमम 3000 टू 3500 या भीतर जदि आपण मंथली सौदा करूचंदी तो आपणकर गोटे मंथ पड़ेबा आराम से जदि मु लास्ट मंथ रे आनथिनी मोर ए मंथ माने किछि दिन कवर भी हे गेला तो आपण एमती चाहे कर परिवे तो आपण जेमती देखिले मो ठंडा भलो हेतला ता पर दिन मु जाइथिली आउ केमिति लागला आपण मानके ब्लॉग मु खाली एते सौदा पाट रखनी आ किछि ऐड भी करछि मते जोटा सजेशन आस्तिला कि जण मते इंस्टा रे डीएम करी सजेशन करथिले तो आपण माने मते इंस्टा आईटा जदि फॉलो करना दी जे फॉलो कर दियतु आ ता से तो आ गोटे चैनल भी मोर अछि से एटा को भी फॉलो करथानु कारण से चैनल मु आउ किछि एक्स्ट्रा कंटेंट भी दिए तो सेटा हिंदी चैनल टा तो सेटा भी फॉलो करथानु सेटा भी सब्सक्राइब करथानु ए चैनल टा जेमति सब्सक्राइब करनु कारण खांटी ओडिया कंटेंट एथरे आछि तो सब्सक्राइब करनु चाहंतुनी आउ से जो रेड बटन टा को संगे संगे क्लिक करनु क्लिक करले कि नै अपेक्षा करी क्लिक करनु कर देले ना आपण माने मो संग आपण क्लिक ही करते मुने करंतु तो आपण माने क्लिक कले ही मते मोटिवेशन मिलबे से जो रेड बटन टा क्लिक करथान सब नोटिफिकेशन टा भी ऑन कर दियंतु आ आपण गोटे कथा कहूची नोटिफिकेशन टा ऑन करले जेतले वीडियो आसीबो आपण को मिल जिवो संगे वीडियोटा मुई नि कहितली आमे प्रति सप्ताह रे दीटा वीडियो बनेया तो जेते बड़ा प्रॉब्लम आछन दीटा वीडियो बनेया लास्ट सप्ताह रे दीटा वीडियो पडितला ए सप्ताह रे भी दीटा वीडियो आउरी पडिबो तो आमे टारगेट रखि गोटे वर्ष रे आपण मु जेंती कहितली 96 98 टा आपण वो चार मिले 8 8 12 into 8 96 not 98 96 टा ब्लॉग मिनिमम एम ता ऊपर जते हला सेटा आउरी भलो कथा जदी भगवान जाले ता ऊपर आउरी ब्लॉग होई परिबो तेदी कहबे देखावा नेक्स्ट ब्लॉग रे लर्न फ्रॉम पास्ट लिव द प्रेजेंट एंड प्लान फॉर फ्यूचर।